हे गाइस व्हाट्सअप, दिस इज आशीष एंड वेलकम बैक टू द चैनल। गाइस अभी का सीन ऐसा है, मैंने ऑर्डर किया था एक गो नॉइज कैमरा जो कि है एक्शन कैमरा, तो वो आ गया है। तो चलिए इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग और देखते हैं क्या कुछ है इसके अंदर। तो गाइस ये है वो बॉक्स, चलिए फटाफट से करते हैं इसको अनबॉक्स और देखते हैं क्या कुछ है इसके अंदर। तो गाइज ये है वो कैमरा। अब देखते हैं फटाफट से इसके क्या है हाइलाइट्स, जैसे 4K रिकॉर्डिंग, 3x जायरो स्टेबलाइजेशन, 170 वाइड एंगल और एक्सटर्नल माइक। ये इसकी बेस्ट पार्ट है जिसके लिए मैंने ये कैमरा ऑर्डर किया था। इस रेंज में यही एक कैमरा है जो एक्सटर्नल माइक सपोर्ट करता है। सबसे पहले इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं बाकी क्या कुछ है इसके अंदर। तो गाइस सबसे पहले इसके अंदर है एक चार्जिंग केबल, कुछ माउंट्स, कुछ नहीं बहुत सारे माउंट्स, एक यूजर मैनुअल और ये है बेस्ट चीज इसकी, ये एक्सटर्नल माइक जो इसके साथ आता है, जे माउंट, क्लोथ्स, सम पेपर वर्क्स, 3M टेप, दैट्स इट। तो गाइज ये हैं इसके सारे माउंट्स कैमरा। गाइज ये है वो कैमरा, लेट्स सी। चलिए इसको खोल के देखते हैं क्या है इसके अंदर। गाइस सबसे पहले देखते हैं इसके अंदर बैटरी कैसे खुलती है, कितने mAh की है ये बैटरी। तो गाइस आप देख सकते हो ये है 1050 mAh बैटरी। तो चलिए बूट करके देखते हैं इसको। तो गाइज ये हो गया ये बूट। तो गाइज अभी मैं दिखाता हूँ आपको इससे लिए हुए कुछ सिनेमैटिक शॉट्स और फिर कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको कैसा लगा। Close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. गाइस इससे ज्यादा कुछ है नहीं आपको इस वीडियो में दिखाने को। तो आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए बाय बाय।